राजधानी जयपुर से बड़ी खबर आपको बता दें, जहां सिरप मामले में एक बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल इस पूरे मामले को लेकर अब जांच पड़ताल जो हुई है उसमें कई चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। फैक्ट्री को अब सीज कर दिया गया है और आगे की कार्रवाई लगातार की जा रही है और केंद्र की टीम पहुंची है। यहां पर फैक्ट्री का जायजा लिया जा रहा है, साथ ही साथ संचालक से भी पूछताछ की कोशिश की जा रही है। कई अन्य खुलासे और भी हो सकते हैं। फिलहाल जो चौंकाने वाले खुलासे सामने आए हैं, इस फैक्ट्री के संचालक ने बातचीत करने से मना कर दिया है। हालांकि लगातार कार्रवाई की जा रही है, जांच पड़ताल की जा रही है। खांसी की सिरप बनाने वाली ये फैक्ट्री जिस पर बड़ा एक्शन हुआ है, फैक्ट्री के बाहर जांच टीम की कार्रवाई लगातार जारी है। काइसेंस फार्मा कंपनी की फैक्ट्री पर ताले लग चुके हैं। दिल्ली से आई जांच दल की टीम यहां अंदर गई है, जांच पड़ताल की जा रही है। पिछले 4 घंटे से यहां पर जांच चल रही है। आपको बता दें कि खांसी की सिरप बनाने वाली ये फैक्ट्री जिस पर एक्शन लिया जा रहा है, लगातार पूछताछ की जा रही है। संचालक से भी संपर्क करने की कोशिश की जा रही है। काइसेंस फार्मा कंपनी जिसके बाहर ताला जड़ा गया था और आज जब टीम यहां पहुंची है तो पिछले 4 घंटे से जांच पड़ताल लगातार की जा रही है। कई खुलासे हो सकते हैं जांच पड़ताल के दौरान, कई जानकारियां निकलकर सामने आ सकती हैं। ग्राउंड जीरो से हमारे सहयोगी लगातार आप तक अपडेट पहुंचा रहे थे कि कैसे यहां पर जो फैक्ट्री के संचालक हैं वो कैमरे के सामने आने से मना कर रहे थे, सवालों के जवाब देने से कतरा रहे थे। लेकिन जब जांच की टीम यहां पर पहुंची हुई है, पिछले 4 घंटे से ये जांच पड़ताल यहां पर चल रही है। ये बड़ा एक्शन लिया गया है। फैक्ट्री के बाहर जांच टीम की ये कार्रवाई जारी है, जिसकी तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार आपको दिखा रहे हैं। ये टीम पिछले 4 घंटे से कार्रवाई कर रही है, पूछताछ कर रही है और कई खुलासे हो सकते हैं। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं फैक्ट्री के बाहर की है। 4 घंटे हो चुके हैं, लगातार एक्शन, पूछताछ जो टीमें यहां पर पहुंची हुई है उनकी तरफ से जारी है। आपको बता दें कि कई खुलासे होने अभी बाकी हैं। फिलहाल दवाइयों के वितरण पर रोक लगा दिया गया है पूरी तरीके से। लोगों को आगाह किया जा रहा है, सावधान और सतर्क रहने की बात की जा रही है। जो परिजन हैं उन्हें भी संदेश दिया जा रहा है। सर 1 मिनट सर। तो एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर एनडीटीवी राजस्थान पर सबसे पहले आपको दिखा रहे हैं कैसे ये टीम जांच पड़ताल में जुटी हुई है। कई खुलासे संभव है पूछताछ के दौरान। जब फैक्ट्री संचालक से बातचीत होगी तो भी कई जानकारियां निकलकर सामने आएंगी। इंतजार करना होगा क्या जानकारियां और सामने आती हैं। तो देखिए कैसे फैक्ट्री संचालक बातचीत करने से कतरा रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे हैं सवालों के। सवाल कई हैं क्योंकि अब तक यहाँ पर कई बच्चों की मौत हो चुकी है इस जहरीली सिरप पीने से और कई बच्चे जो कि बीमार हैं जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। परिजनों को भी लगातार आगाह किया जा रहा है, उन्हें सूचित किया जा रहा है कि इन दवाओं के सेवन से बचें और बच्चों को ये सिरप ना दें। एनडीटीवी राजस्थान की तरफ से भी लगातार यही अपील है। इस खबर को हम प्रमुखता के साथ दिखा रहे हैं। जो छोटे बच्चे हैं वो इसके शिकार हो चुके हैं। कई बच्चे जो कि अभी भी गंभीर रूप से बीमार हैं और उनका इलाज चल रहा है। और चलिए जानकारी देने के लिए हमारे साथ संवाददाता सुशांत पारीक जुड़ रहे हैं। सुशांत, बताइए, पिछले 4 घंटे से फैक्ट्री के अंदर जांच पड़ताल हो रही है, क्या ताजा अपडेट है, क्या जानकारी अब तक सामने आई है? देखिए, सेंट्रल से जो टीम आई है काइसेंस फार्मा की कंपनी की जो दवाएं हैं उनके सैंपल की जांच के लिए और किस तरीके से वो काम कर रहे हैं, क्यों सवाल उठे हैं और जो पूछताछ होनी है वो पिछले 4 घंटे से जारी है। अभी जो तस्वीरें हम दिखा रहे थे वो इसी फैक्ट्री की आप देखिए। अमूमन पिछले 2-3 दिनों से इस फैक्ट्री के बाहर ताले थे, लेकिन आज ताले खुले हुए हैं। बाहर 2 गाड़ियां आप देख रहे हैं, जो एक गाड़ी शायद संभवतः यहाँ के मालिक की या मैनेजर की होगी, दूसरी गाड़ी जो है वो जांच टीम की है। और अंदर की तस्वीर अभी हमने दिखाई थी, जनरेटर चल रहा था थोड़ी देर पहले, अंदर एसी चल रहे थे, लाइटें भी चल रही थी और 2 मेंबर जो जांच टीम के सदस्य लग रहे हैं वो बाहर आए थे। हालांकि हमने कोशिश की उनसे सवाल पूछने की, लेकिन मीडिया को देखकर वो भीतर वापस चले गए। तो कुल मिलाकर जिस तरह से काइसेंस फार्मा सवालों के घेरे में और हम लगातार जो सवाल उठा रहे हैं बहुत जरूरी सवाल हैं कि आखिरकार राजस्थान ने उस दवा को बैन कर दिया। डेस्ट्रोमिथार्फिन दवा राजस्थान में अब नहीं सप्लाई हो रही है। इसी काइसेंस फार्मा की तमाम जो दूसरे प्रोडक्ट हैं, दवाएं हैं, उन पर भी रोक लगा दी गई है। लेकिन वही बेसिक सवाल कि बच्चों की मौत कैसे हुई और जो सवाल लगातार उठ रहे थे, लिहाजा राजस्थान सरकार की तरफ से जब इस फैक्ट्री को क्लीन चिट दे दी जाती है उसके बाद फिर अब सेंटर की टीम आई है। ये
जांचने और पता लगाने की आखिरकार जब पहले ये कंपनी सवालों के घेरे में रही, आखिरकार इस कंपनी के सैंपल पहले जब फेल हो चुके थे तो बार बार कैसे टेंडर दिए जा रहे थे, आखिर सिस्टम में किस तरह से मिलीभगत हो रही है। कुछ तस्वीरें मैं कैमरामैन जसराज को कहूंगा कि नीचे उतर कर भी वो दिखाएं कि जो महत्वपूर्ण तस्वीरें गाड़ियों की भी हैं। जो 2 गाड़ियां यहाँ पर खड़ी हैं, उनमें से एक गाड़ी के अंदर जो हम जब यहाँ पर आए थे शुरुआती तौर पे, दोनों गाड़ियां पिछले 4 घंटे से यहाँ पर खड़ी हैं और एक गाड़ी में वही फूल रखे हुए हैं जो पिछले 2-3 दिनों से इस फैक्ट्री के बाहर थे। तो हो सकता है, और एक रसायन शास्त्र से संबंधित एक किताब भी है, हो सकता है ये यहाँ के मैनेजर की या मालिक की, जिससे पूछताछ की जा रही है। दूसरी गाड़ी सरकारी गाड़ी है, क्रेटा, और ये गाड़ी उन अधिकारियों की जांच दल की हो सकती है जो अंदर अभी इस वक्त मौजूद हैं। उसमें बाकायदा बैग और दूसरे सामान भी रखे गए हैं। ये फैक्ट्री पिछले 2-3 दिनों से, जैसा कि हम रोजाना यहाँ पर आकर तस्वीरें दिखा रहे थे, ताला जड़ा हुआ था, लेकिन फैक्ट्री के अंदर चूंकि जांच दल आया है और वो एक लंबी गहन पूछताछ कर रहा है। अभी ये कंफर्म होना बाकी है कि क्या फैक्ट्री के जो मालिक वीरेंद्र कुमार गुप्ता हैं वो अंदर हैं या नहीं। अगर वो अंदर नहीं है, उनसे पूछताछ नहीं हो पाई है, तो फिर हो सकता है कि जांच दल, जैसा कि कल हमें आयुक्त बता रही थी कि इस फैक्ट्री का दवा का जो लाइसेंस है वो कैंसिल किया जा सकता है। तो इंतजार कर रहे हैं थोड़ा, ताकि अंदर से कुछ अपडेट आए। टीम जब बाहर निकलेगी तो उससे बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार क्या ऐसे तथ्य फैक्ट जो हैं उन्होंने चेक किए हैं और क्या मिला है। बेसिकली रिपोर्ट किस तरीके से तैयार होगी और काइसेंस फार्मा का फ्यूचर क्या होगा। राजस्थान में बच्चों की मौत किस तरीके से हुई, इसको लेकर फैक्ट्री के बाहर ताला जड़ दिया गया था, कोई मौजूद नहीं था, सिर्फ एक गार्ड नजर आ रहा था। आज जब यहाँ पर टीम पहुंची है तो ताले भी खुले हैं और कई खुलासे भी सामने आएंगे। जरा ये बताइए कि क्या फैक्ट्री संचालक से कोई बातचीत हो पाई है अब तक? देखिए, पिछले 4 घंटे से हम यहाँ पर इस फैक्ट्री के बाहर खड़े हैं। बाहर अब पहली बार, अब से कुछ देर पहले जो एक वीडियो हम दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को, एक्सक्लूसिव तस्वीर, वो सेंट्रल टीम के मेंबर कुछ ही देर पहले आए, मीडिया के कैमरे देखकर वो वापस फैक्ट्री के अंदर चले गए। यानी एक लंबी गहन पूछताछ का दौर चल रहा है और इस फैक्ट्री के भीतर अभी तक बाहर आकर बताने वाला, मीडिया को ब्रीफ करने वाला कोई नहीं है। लेकिन जिस तरह की जानकारी है, मैनेजर से या मालिक से पूछताछ हो रही है। फैक्ट्री में जिस तरह की दवाइयाँ लगातार जो बन रही हैं उनके बारे में पता लगाने की कोशिश की जा रही है। काइसेंस फार्मा में कौन कौन से प्रोडक्ट बनते थे, किस तरह की उनकी गुणवत्ता है, क्वालिटी है, प्रक्रिया क्या रहती है, और क्यों आखिरकार जब ये दवा जब सवालों के घेरे में आई तो इस फैक्ट्री के भीतर का सारा सामान तत्काल प्रभाव से हटा दिया गया। क्यों फैक्ट्री के ताले लगा दिए गए, क्यों फैक्ट्री के जो मालिक हैं वो सामने नहीं आ रहे थे, सवालों से बचने की कोशिश कर रहे थे। ये सारे सवाल ऐसे हैं जो सेंट्रल कमेटी की टीम उनसे अभी पूछताछ कर रही है। थोड़ी देर बाद अब जब वो यहाँ से पूछताछ खत्म होगी, बाहर आएंगे, तो इन सवालों के जवाब लेने की कोशिश हम करेंगे। बिल्कुल सुशांत, क्या कोई और जानकारी है काइसेंस फार्मा फैक्ट्री के अंदर और कौन कौन सी दवाइयां बनती हैं जो अभी विवादों के घेरे में है ये फैक्ट्री, और कोई जानकारी मिल पाई है क्या इसको लेकर? देखिए, 17-18 प्रकार की प्रोडक्ट ये काइसेंस फार्मा बनाती है। जिस तरह की शुरुआती जानकारी है, 84 से कंपनी चल रही है, तो आप ये सोचिए कितना लंबा इतिहास रहा है और कैसे 2000 अगर हम 23 की बात करें तो एक सैंपल जो है दवा बनाने का, इनकी खांसी की सिरप का फेल हुआ था। साल्ट जो है उसमें गड़बड़ी पाई गई थी, मानकों पे खरा नहीं उतरा था, उस पर बैन लगा। लेकिन फिर नए नाम से जो दवा इन्होंने बनाना शुरू किया, फिर से टेंडर हासिल किया और डेस्ट्रोमिथार्फिन जो दिल्ली में बच्चों की बीमार और मौत के बावजूद राजस्थान में एक तरीके से अनुमति के साथ उपलब्ध कराया जा रहा था और मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना में ये दवा शामिल थी। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह का अपराध है। हालांकि राजस्थान सरकार की रिपोर्ट जो कहती है उसके मुताबिक डेस्ट्रोमिथार्फिन से राजस्थान में किसी बच्चे की मौत नहीं हुई है। जो 4 बच्चों की मौत का आंकड़ा चल रहा है, उनकी अपनी अपनी केस हिस्ट्री राजस्थान सरकार मेडिकल टीम बता रही है। लेकिन फिर भी इस दवा को इस लिहाज से बैन किया गया क्योंकि सवालों के घेरे में आई, कंपनी की गुणवत्ता मानकों पर सवाल उठे। तो फिलहाल इनकी सभी जो दवाइयाँ हैं उन पर प्रतिबंध लग गया है। और इसके साथ साथ एक बड़ी बात, दूसरा जो कदम राजस्थान सरकार ने उठाया है कि डेस्ट्रोमिथार्फिन जहाँ जहाँ जिन घरों में उपलब्ध है वहां डोर टू डोर सर्वे करके उन लोगों को अवेयर किया जा रहा है। दूसरी जो कंपनियां राजस्थान सरकार को दवा सप्लाई कर रही है, उस दवा की भी सैंपल लिए जाएंगे, उनकी भी जांच की जाएगी।